गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और यहाँ पे मैं कर रही हूँ आज फ्रिज की डीप क्लीनिंग है ये, क्योंकि ये फ्रिज मैंने अभी लिया था, 3 महीने हुए हैं। तो आज मैंने सोचा कि मैं डीप क्लीनिंग कर लेती हूँ इसकी। वैसे बार बार से तो मैं करती रहती हूँ साथ के साथ, तो आज ही डीप क्लीनिंग करेंगे हम।